होली के रंग अपनों के संग। कभी कभी रिश्ते टूटते नहीं, बस चुप हो जाते हैं। बसंतपुर में भी दो सगे भाइयों के घर, सिर्फ एक दीवार का फासला था, लेकिन दिलों के बीच पूरे 5 साल की दूरी। और इस होली कुछ ऐसा होने वाला था जो इस खामोशी को तोड़ देगा। बसंतपुर की गली में साथ साथ बने थे दो घर। एक में रहते थे बड़े भाई राघव, दूसरे में छोटे भाई करण। पहले दोनों घरों में एक ही रसोई की खुशबू आती थी, लेकिन अब बीच की दीवार ऊंची हो चुकी थी। बातचीत बंद, त्योहार अलग और होली 5 साल से अलग अलग। 5 साल पहले पिता की जमीन के बंटवारे को लेकर दोनों भाइयों में बहस हुई। बात इतनी बड़ी कि रिश्ता पीछे रह गया और अहंकार आगे निकल गया। उस दिन के बाद दोनों ने कसम खा ली, अब कभी पहले बात नहीं करेंगे। घर में थी छोटी सी बच्ची गुड़िया, उसे समझ नहीं आता था चाचा पास रहते हुए भी घर क्यों नहीं आते। एक दिन उसने माँ से पूछा, माँ होली पर सबको रंग लगाते हैं ना, तो चाचा को क्यों नहीं? माँ चुप रह गई, लेकिन गुड़िया ने मन में कुछ ठान लिया। होली की सुबह जब पूरा गांव रंग खेल रहा था, तभी गुड़िया चुपके से एक थाली में गुलाल लेकर बीच वाली दीवार की तरफ बढ़ी। गुड़िया दीवार के पास पहुंची, लेकिन दीवार ऊंची थी। वो उछल उछल कर देखने लगी, तभी दूसरी तरफ से आवाज आई, गुड़िया गिर जाओगी। वो राघव थे। गुड़िया की आंखें चमक उठी। चाचा होली है। उसने अपनी छोटी सी मुट्ठी आगे बढ़ाई, आपको रंग लगाना है। राघव कुछ पल चुप रहे, आंखें भर आईं। राघव आगे बढ़े और दीवार का छोटा दरवाजा खोला, जो सालों से बंद था। उधर से करण भी बाहर आ गया। दोनों भाई सालों बाद आमने सामने थे। खामोशी भारी थी। तभी गुड़िया ने दोनों के हाथ पकड़कर कहा, अब तो खेलो ना होली। अगले ही पल राघव ने गुलाल उठाकर करण के चेहरे पर लगा दिया। करण ने भी उसे गले लगा लिया। उस साल बसंतपुर में सबसे रंगीन होली खेली गई, लेकिन सबसे खूबसूरत रंग ना लाल था, ना गुलाबी, बल्कि मिलते हुए रिश्तों का बीच की दीवार अब सिर्फ ईंटों की रह गई थी, दिलों की नहीं। इस होली अगर रिश्तों में कहीं दरार दिखे तो इंतजार मत करना, एक मुट्ठी रंग बढ़ाना, क्योंकि रंगों की सच्ची ताकत टूटते रिश्तों को फिर से जोड़ देना है।